हेलो फ्रेंड, कुकिंग कॉर्नर में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी को मेरा नमस्कार। फ्रेंड्स, सर्दियों का मौसम चल रहा है, खांसी व जुकाम हर किसी के घर में है, सबको एलर्जी हो रही है। आज मैं इसे ठीक करने का रामबाण नुस्खा बताऊंगी। आज की जो ये वीडियो बहुत ही असरदार होने वाली है। इससे जमा कफ व खांसी बिल्कुल ठीक होने वाली है। इसमें आपको क्या चाहिए, यह रेमेडी मैं आपको बताऊंगी। अगर आप इसे 2 दिन भी पी लेंगे तो आपकी सारी एलर्जी, सारी खांसी दूर हो जाएगी। चलिए शुरू करते हैं। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको क्या क्या चाहिए। चलिए देखिए, ये तेजपात के पत्ते लिए हैं, एक अदरक का टुकड़ा ले रही हूँ, लौंग ले रही हूँ, काली मिर्च ले रही हूँ और मैंने ये अजवाइन ली है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो तेज पत्ते हैं ये छोटे छोटे मैंने 7 लिए हैं। अगर आपके पास बड़े हों तो आप 5-6 ले सकते हैं, 5 ले सकते हैं। और इन्हें हम सबसे पहले हम क्या करेंगे फ्रेंड, इन्हें हम धोएंगे। इन्हें अच्छे अच्छे साफ सुथरे से धो लेंगे ताकि इनकी जितनी भी गंदगी, धूल, मिट्टी है वो सब दूर हो जाए। इसे हमने धो लिया है। हमें फ्रेंड इन्हें पानी में डालकर नहीं रखना है, नहीं तो इनकी सारी अब इन्हें हम तोड़ लेंगे, छोटा छोटा तोड़ेंगे। इस तरीके से छोटा छोटा हमने इसे तोड़ लिया है। अब जो फ्रेंड, जो हमने ये अदरक का टुकड़ा लिया है, अदरक का टुकड़ा हम 2 से 3 इंच एक ले लेंगे, थोड़ा सा बड़ा या छोटा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और इसे भी हम धोएंगे इस तरीके से। इसे भी साफ सुथरा हम धो लेंगे और इसे हम छील लेंगे। इस तरीके से इसे छील लेंगे। इसे हम बिल्कुल साफ सुथरा छील लेंगे। इस तरीके से हमने इसे साफ सुथरा छील लिया है। और इसके छोटे छोटे, या तो हम कद्दूकस कर लेंगे या छोटे छोटे पीसों में काट लेंगे इस तरीके से। इसे देखिए फ्रेंड, हमने इस तरीके से काट लिया है। अब हम इसे किस तरीके से बनाएंगे ये हम आपको बताएंगे। अब हम गैस पर एक पैन रखेंगे और गैस को चला देंगे। अब इसके अंदर जो फ्रेंड हम 500 ग्राम पानी डालेंगे। ये 250 ग्राम का गिलास है, 1 गिलास ये डाल रही हूँ मैं। ये मैंने 500 ग्राम इसके अंदर पानी डाल दिया। अब जब ये उबल जाएगा तब इसके अंदर हम तेजपात के पत्ते डालेंगे। देखिए फ्रेंड, हमारा पानी उबल कर तैयार हो गया है। अब इसमें हम ये तेजपात के पत्ते ये डाल देते हैं और ये जो अदरक है ये डाल देते हैं और इसे उबलने देते हैं जब तक कि यह पानी आधा न रह जाए। ये पानी में अच्छे से उबल जाएगा और हमारे गले को बहुत आराम देगा। ये खांसी, अस्थमा, बहुत सारी बीमारियों में आप इसे पी सकते हैं। तेज पत्ते में विटामिन सी और कैल्शियम भी पाया जाता है, जिससे मसूड़े मजबूत होते हैं और ये वजन भी कम करता है। यह जब आपके शरीर में जाएगा तो आपको बहुत ही फायदा मिलेगा। आप इसमें लौंग भी डालें। मैं इसमें 4-5 लौंग और 4-5 काली मिर्च भी डाल लेंगे। अब इसे हम जब तक उबलने देंगे फ्रेंड, जब तक ये तले में न बैठ जाए।
देखिए किस तरीके से उबल रहा है फ्रेंड। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर करें, इसे लाइक और शेयर करना न भूलें। आज मेरे गले में बहुत दर्द हो रहा, आज मैं इसे बना कर पीऊँगी, तो मैंने सोचा कि क्यों न मैं इसके फ़ायदे सब लोगों को कराऊं, ताकि सबको इसका आराम मिले। फ्रेंड, इसके अंदर हम आधी चम्मच अजवाइन भी डालेंगे। आप इस वीडियो को मेरे को अंत तक जरूर देखना, क्योंकि मैं ये बताऊंगी कि आपको ये किस तरीके से पीना है और किस समय पीना है। क्योंकि आप अगर इसे समय से पिएंगे तभी आपको इसका आराम मिलेगा। क्योंकि सब लोग बहुत ही परेशान हैं, सबके घर में एलर्जी है, खांसी जुकाम है, तो आप इसे एक बार मेरे कहने से जरूर बनाइएगा फ्रेंड। मैं ये भी बताऊंगी कि बड़ों को कितना पीना है, बच्चों को कितना पीना है, तो इसलिए आप इसे अंत तक जरूर देखें। ये उबल कर अब आधा रह गया है। अब हम गैस ऑफ कर देते हैं और इसे हम छान लेते हैं। देखिए फ्रेंड, इसे हम इस तरीके से छान लेंगे छलनी से। इसके जो नीचे ये जो तेजपात के पत्ते और ये जो अदरक बचा है, आप इसे किसी सब्जी में, दाल में डालकर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये किस तरीके से आपको पीना है मैं ये बताऊंगी फ्रेंड। हम एक ये गिलास ले रहे हैं, गिलास के अंदर हम ये 4 चम्मच डालेंगे, 4 चम्मच डालेंगे और 4 चम्मच इसके अंदर हम गरम उबला हुआ पानी डालेंगे। आधा चम्मच शहद डालेंगे। आधा चम्मच शहद डाल रहे हैं। 4-5 बूंद नींबू का रस डाल रहे हैं फ्रेंड, और इसे इस तरीके से चला लेंगे फ्रेंड। ये हमारी रेमेडी बनकर अब तैयार हो गई है फ्रेंड। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है, जो 3 साल के बच्चे हैं उन्हें 1 चम्मच लेना है, जो 5 साल के बच्चे हैं उन्हें 2 चम्मच देना है, और जो 10 साल के बच्चे हैं उन्हें 3 चम्मच लेना है, और जो बड़े हैं उन्हें ये 4 चम्मच लेना है। लेकिन ये ठंडा नहीं लेना है, हमें बिल्कुल हल्का गर्म ही लेना है। जैसे हम चाय पीते हैं घूंट भरकर, इस तरीके से ही इसे पीना है। लेकिन फ्रेंड, अगर घर में शहद नहीं है और डायबिटीज है तो वो शहद कैसे, वो तो इसे इस्तेमाल ही नहीं कर सकते। तो इसलिए आपको क्या करना कि शहद की जगह आप इसमें काला नमक या सेंधा नमक 1 चुटकी, ज़्यादा नहीं 1 चुटकी इतना डाल सकते हैं। और फ्रेंड, आपको ये लेना कब है, आप इसे सुबह जब उठें खाली पेट बिना खाए एक बार तभी पिए इसे, और रात को सोने से पहले। इसके बाद आप नहीं खाएं, आधा घंटे कुछ ना खाएं सुबह को इसे पीने के बाद, और रात में इसे पीकर आप सो जाएं। और जब आप इसे रात में पीकर सोएंगे तो ये आपके गले को बहुत ही आराम देगा।
क्योंकि ये बहुत ही आपको फायदा करेगा, क्योंकि ये एक रामबाण औषधि है। आप इसे बिल्कुल बनाइए और अपने पूरे परिवार को पिलाइए, ताकि किसी को किसी प्रकार की एलर्जी न हो, सब स्वस्थ रहें। आप इसे फ्रिज में बनाकर 2 से 3 दिन के लिए रख सकते हैं, लेकिन ये खराब फ्रिज में रखकर नहीं होगा। लेकिन जब भी आप इसे पिएं तो गर्म ही पिएं, ठंडा न पिएं। आप इसे जब रात में पीकर सोएंगे तो आपका गला पूरी रात सुरक्षित रहेगा और आप इन्फेक्शन से बचे रहेंगे। फ्रेंड, अगर मेरी यह रेमेडी आपको अच्छी लगी हो तो आप इसे अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर करें। मेरी ये वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद। एक नई वीडियो के साथ फिर मिलते हैं। धन्यवाद।